दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ मैकबेरी एक्सटी के बारे में। ये जो सिरप आप देख रहे हैं ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है इंडिया में, और कब इसको यूज़ में लेते हैं कब इसको यूज़ में नहीं लेना है वो मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सिरप है, मतलब बहुत ही क्या क्या कब कब इसको उपयोग में लेना है और क्या क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और इसको पीने से क्या होता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये तो आप इसको वीडियो को देखते रहें पूरा। सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर मैं बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ मेडिकल से रिलेटेड देता हूँ जो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल हो सकती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आपको इसका कलर देखना होगा और इसका यूज़ करके भी मैं आपको बताता हूँ बाकायदा, और कैसा लगता है पीने में, इसका टेस्ट कैसा होता है। देखिए दोस्तों, मैं इसको खोल के आपको दिखा रहा हूँ बाकायदा, आप इसको देख सकते हैं। ठीक है, ये इसका कलर है। एक्चुअली इसको यूज़ में ले लिया गया है, इस वजह से ये थोड़ा कम बचा हुआ है सिरप, देख सकते हैं आप। तो मैं आपको इसको बाकायदा टेस्ट करके भी दिखाता हूँ कि मैं ही उपयोग में ले रहा हूँ। इसके अलावा इसको किसी और को नहीं देता हूँ, तो वापस से भी मैं डाल दिया हूँ। अब मैं आपको थोड़ा इसके बारे में समझाना चाहूँगा कि इसका जो प्राइस है वो 82 रुपये है, आपको इस पर दिख रही होगी। ठीक है, इसका जो नाम है वो है मैकबेरी एक्सटी। इसका उपयोग होता है खासकर श्वसन तंत्र, मतलब जो हमारे फेफड़े हैं और खांसी वगैरह कफ वगैरह में इसका मुख्यतः उपयोग किया जाता है। डॉक्टर इसको ही रिकमेंड करते हैं, और लेकिन डॉक्टर जो सलाह देते हैं तब कई लोग ये नहीं समझ पाते हैं कि क्या प्रेग्नेंट लेडीज़ को ये पीना चाहिए कि नहीं पीना चाहिए। तो मैं बिल्कुल आपसे साफ मना करूँगा कि ये प्रेग्नेंट लेडीज़ को बिल्कुल नहीं पीना चाहिए। जो स्तनपान कराने वाली माँ हैं उनको भी ये नहीं पीना चाहिए। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं, बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट हैं इसके। आपको इसको जब उल्टी होने लगती है, दस्त लगने लगते हैं, ये साइड इफ़ेक्ट दिखाने लगता है। आपके त्वचा पर भी चकत्ते बनने लगते हैं। लेकिन अगर आपको कफ हो रहा है और खांसी हो रही है बहुत ज़्यादा, तब आप इसको उपयोग में ले सकते हैं। बहुत ही असरकारी दवा है ये। लेकिन अगर एक से ज़्यादा आप खांसी से श्वसन तंत्र संबंधित दवाइयाँ खा रहे हैं तब इसको नहीं लेना है। खाली आपको यही लेना है। अगर आपको हल्की फुल्की खांसी हुई है तो आप इसको बिल्कुल ले सकते हैं। ये जो मौसम दिख रहे हैं आपको, शरद मौसम है, शरद ऋतु, तो इसमें ज़्यादातर खांसी और श्वसन तंत्र संबंधी बीमारियां होती हैं। तो इसको बिल्कुल आप ले सकते हैं, काफ़ी असर करता है। लेकिन डॉक्टर के परामर्श से लें, अपने अनुसार इस दवा का सेवन ना करें। इसकी अधिक जानकारी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक पर दे रखी है, आप उस लिंक पर और भी अधिक अपडेट जानकारी पढ़ सकते हैं जो रिसेंटली अपडेट की गई है। ठीक है, तो आप इसको देख सकते हैं, इस पर लिखा भी है कफ रिलीफ ब्रोंकाई डिसीज, मतलब जो आपके ब्रोंकाइस फेफड़ों के अंदर जो ब्रोंकल होते हैं उस पर असर करती है खासकर। ठीक है, इसका कंटेंट दिया हुआ है, इसमें क्या क्या इन्होंने यूज़ किया हुआ है वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। और अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जरूर पढ़ें, और आपके विचार हों इस सिरप के बारे में। अगर आपको ज़्यादा श्वसन तंत्र की कोई बीमारियां हों तो कमेंट में मुझे ज़रूर बता सकते हैं। आप एक कमेंट जरूर करिएगा। आपको वीडियो कैसा लगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम लोग इस पर ऐसी ही जानकारियाँ लाते रहते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस। जय हिंद, वंदे मातरम।